आइए हम आपको दिखाते हैं अपने फील्ड पे हमने लगाया हुआ है करोल मटर जो निजी वीडियो कंपनी की आती है करोल मटर। आपको बता दें सबसे इसमें बड़ी समस्या है कि इतना बांधने के बाद भी तार की रोपाई बंधाने के बाद भी इसमें क्या होता है कि इसमें जानवर जो नीलगाय होते हैं वो सारी फसलें खा जा रहे हैं। आप बताइए कि हम लोग इसको कैसे बचाएं। हमने बहुत प्रयास किया, रात में इसको रखाते भी हैं, लेकिन इसमें जितनी भी फसलें हैं वो सब खा जा रहे हैं। आप लोग कमेंट करके किसान भाइयों बताएं कि इसमें हम कैसे इसका बचाव करें। कट करा बस।